वो देख वो रे चिप्स कुरकुरे, जो तेरे को लेना ले ले। पक्का सब कुछ ले लूँ ना? हाँ ले ले, आज तेरे को छूट है, आज वर्ल्ड कप है ना। ठीक है, एक ब्लू नटखट ले लेती हूँ, एक येलो वाला नटखट, एक ये पॉपकॉर्न वाला। अरे कितना सामान ले रही है। अरे रुक, अभी तो मेरे को और भी लेना, अभी तो हाथ भर गया। अरे इतनी सारी चीजें कैसे खाएगी ये? चलो मैं भी कुछ ले लेता हूँ। अरे ये तो मैंने ले लिया। अच्छा तो और कुछ लेना है तेरे को? चिप्स तो हो गया, अब कोल्ड ड्रिंक लेनी है, कौन सी लेगा तू? मैं कोक लूंगा। तू माउंटेन ड्यू ले ले यार। माउंटेन ड्यू नहीं, कोक ले कोक ले। अच्छा फिर तेरी एक ले लेती हूँ, मेरी भी एक ले लेती हूँ। अरे दो दो क्यों ले रही है? अरे एक तू पिएगा, एक मैं पीऊंगी, पूरा दिन बैठ के आज वर्ल्ड कप देखना है ना। अरे इतनी कौन पिएगा कोक, बहुत ज्यादा है, ये नुकसान करेगी शरीर को तू। चल ठीक है, एक ले ले।